नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आर्यन मोबाइल टिप्स यूट्यूब चैनल में। अगर आप भी यूज करते हो Vivo T5X 5G का फ़ोन, तो इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आपके फ़ोन में किसी भी कॉल लगा के बात कर रहे हो या आवाज़ जा नहीं रहा या आवाज़ आ नहीं रहा, कॉल एंड प्रॉब्लम, कॉल से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम रहेगा, इस वीडियो में आपको हम सोल्व करके बताने वाले। तो सबसे पहले अपना फ़ोन डायलर देखने मिलेगा, लॉन्ग प्रेस करके रखना, ऊपर देखने मिलेगा ऐप इन्फो का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखने मिलेगा तीसरे नंबर स्टोरेज एंड क्लियर का ऑप्शन, क्लिक करना। लेफ्ट साइड पे क्लियर स्टोरेज का ऑप्शन है, इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। डिलीट का ऑप्शन मिलता है, डिलीट पे क्लिक करके बैक आ जाना। आप किसी भी कॉल लगा के बात करिए, आवाज़ जाएगा भी आवाज़ आएगा भी, कॉल से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम रहेगा 100% सोल्व हो जाएगा।